आज वर्ल्ड हियरिंग डे पर हम श्रवण बाधिता और बहरेपन को और जानते हैं। नमस्कार, मैं चर्चित प्रताप सिंह, ऑडियोलॉजिस्ट। आज हम लोग चर्चा करते हैं कि बहरेपन में कौन कौन सी बीमारियों का रोल होता है। तो पहले बात करते हैं उन पेशेंट की जिनको कैंसर होता है। तो कैंसर वाले पेशेंट की कीमोथेरेपी चलती है। कीमोथेरेपी में कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स का इस्तेमाल होता है। तो वो ड्रग हमें हियरिंग लॉस करते हैं और हमारे इनर ईयर की नसों को कमज़ोर करते हैं और कान में घंटी टिनाइटस की समस्या भी पेशेंट्स को आती है। दूसरी बीमारी का अगर हम जिक्र करें तो वो है मेनियर्स डिसीज़। इसमें भी अंदरूनी कान की नसें खराब होती हैं, चक्कर आते हैं, इंसान को घुमनी आती है, इंसान गिर जाता है चक्कर के कारण, उल्टी फील होती है और कान में बहरापन भी आता है। ये अक्सर लो फ्रिक्वेंसीज़ में आता है और उतार चढ़ाव करता रहता है, कभी ज़्यादा कभी कम, कभी ज़्यादा कभी कम। ये कुछ लक्षण है मेनियर्स डिसीज़ के। और अगर हम बात करते हैं तो आता है डायबिटिक न्यूरोपैथी। ये क्या है? डायबिटिक न्यूरोपैथी में हमारी ब्लड सेल्स में शुगर लेवल इतना बढ़ जाता है जिसके कारण हमारे ईयर की नसें, नर्व्स, मांसपेशियाँ और पैरों की नर्व्स, मांसपेशियों में विकार आने लगता है। तो यह भी डायबिटीज़ भी हियरिंग लॉस का कारण होता है। एक और वायरल इन्फेक्शन है जो है मम्स वायरस के कारण होता है। इसमें हमारी थूक की ग्रंथियाँ, लार की ग्रंथियाँ, सैलिवरी ग्लैंड्स अफेक्ट होती हैं और इन्फेक्शियस हो जाती हैं। इसमें सैलिवरी ग्लैंड्स अफेक्ट होने के कारण हमारे कान पे भी इफेक्ट पड़ता है और बहरापन की समस्या होने लगती है। नेक्स्ट बात करें तो मिडिल ईयर इन्फेक्शंस होते हैं। मिडिल ईयर इन्फेक्शंस में कान का बहना, कान में से पस आना या किसी इंजरी के कारण, कोई बहुत ज़्यादा प्रेशर के कारण कान का पर्दा फटना, ये सारे लक्षणों के कारण भी हियरिंग लॉस होता है। कान की जांच कब करानी चाहिए और कब नहीं? छोटे बच्चे की, नवजात शिशु की कान की जांच उसके जन्म के तुरंत बाद 24 घंटे के अंदर या 24 घंटे के पश्चात आपको करा लेनी चाहिए। जिस भी हॉस्पिटल में बच्चे का जन्म हो वहाँ पे आपको उसकी कान की जांच करानी है और जांच का नाम है OAE। अगर बच्चा इस OAE जांच से वंचित रह जाता है तो आगे जाके अगर उसको हियरिंग लॉस या श्रवण बाधिता, बहरापन की समस्या है तो वो 3 साल या 5 साल की उम्र में माता पिता को पता चलती है और उसके बाद बहुत देर हो जाती है। उसके बाद भी बच्चे का हियरिंग एड लगेगा या कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी के माध्यम से होगा और उसके बाद सालों बच्चे की थेरेपी चलती है, स्पीच थेरेपी। तो ये सब ना करना पड़े इसलिए हॉस्पिटल में अपने नवजात शिशु जब पैदा हो तब उसकी कान की जांच अवश्य करवाएं।